बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बनाने जा रहे हैं मलट्ठी टी, जिसके लिए मैंने ये मलट्ठी के पीस लिए हैं। ये 4 पीस हैं और 2 कप मैं पानी ऐड करने लगी हूँ। ये मैंने पैन रखा हुआ है, पानी ऐड कर रही हूँ। अब इसमें मैं ये मलट्ठी ऐड कर रही हूँ। फ्लेम ऑन करती हूँ। इसको मैं लो फ्लेम पे रख रही हूँ। ये देखें, मलट्ठी टी रेडी हो गई है।